किसी की मुस्कुराहटों जब पे हमें हो खांसी आने लगती है, निसार, किसी बड़े का निराश हो दर्द जाते मिल हैं, तो उसके सके लिए आप तो क्या करें, ले उधार, 4 मुनक्के लें, किसी के वास्ते हो उसके बीज तेरे निकाल दिल के में हल्का सेकें प्यार, और 2 कली लहसुन की, जीना इसी आप का उसका नाम सेवन है। करें सुबह शाम। आपकी खांसी किसी में बड़ा की आराम मिलेगा। मुस्कुराहटों पे हो और निसार, दूसरा ये है किसी का दर्द कि आपकी मिल लहसुन की सके कली तो ले और मिश्री उधार, किसी के और वास्ते हो शहद तीनों का तेरे दिल मिश्रण में करें, और उसमें अगर प्यार, चाहें तो नट्टा भी जीना मिला सकते हैं। इसी का तो नाम चारों का है। मिश्रण करके और आप उसको थोड़े-थोड़े करके सुबह और शाम बिना खाए, बिना कुछ खाए खाली पेट में आप इसका सेवन करें तो आपको खाँसी से भी आराम मिलेगा, छींकें भी आना बंद हो जाएगी। लेकिन उसके साथ माना खटाई अपनी जेब से और फकीर हैं, मसालेदार कोई भी चीज़ है, फिर भी उसका यारो दिल के हम तो अमीर। तेल मसाले और खटाई से आपको बचना है। जैसे छोटे-छोटे उपाय हैं और करते रहें, खुश रहें, स्वस्थ रहें, स्वास्थ्य आपके ही हाथ में है। राधे राधे।